फ्रेंड्स, वेलकम टू व्यूअर्स चॉइसेस। फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे टॉप एंड बेस्ट फेस वॉश क्रीम फॉर ग्लोइंग स्किन। इस वीडियो में हम देखेंगे क्रीम जो आपकी स्किन को लाइटन एंड ब्राइटन करे, जो आपको दे यूवी प्रोटेक्शन, अनइवन स्किन टोन से मुक्त करे और ऐसे बहुत सारे बेनिफिट्स। हम व्यूअर्स चॉइसेस पर आपके लिए सारा रिसर्च एंड एनालिसिस करके बेस्ट एंड गुड क्वालिटी प्रोडक्ट्स के रिव्यूज बताते हैं। सो फ्रेंड्स, बिना आपका टाइम वेस्ट किए हम इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं और हमारी लिस्ट की सबसे फर्स्ट प्रोडक्ट की बात करते हैं, जो है हिमालय क्लियर कॉम्प्लेक्शन व्हाइटनिंग डे क्रीम। दोस्तों, हिमालय व्हाइटनिंग क्रीम की बात करें तो ये नेचुरल इंग्रेडिएंट्स जैसे कि मुलेठी से बनाया है, जिससे डार्क स्पॉट, दाग धब्बे फेड हो जाते हैं। ये क्रीम हर प्रकार की स्किन टोन के लिए यूज हो सकती है। दोस्तों, ये फेस क्रीम आपको यूवी प्रोटेक्शन भी प्रोवाइड करती है। दोस्तों, हिमालय व्हाइटनिंग डे क्रीम रेगुलर यूज करने से आपकी स्किन काफी स्मूथ, हाइड्रेटेड और सॉफ्ट बनी रहेगी। ये क्रीम मिनरल ऑयल और पैराबेन फ्री है, जिससे आपकी स्किन को कोई हार्म नहीं होगा। ये क्रीम मेन और विमेन दोनों यूज कर सकते हैं। दोस्तों, इसका बेस्ट रिजल्ट के लिए आपको ये क्रीम दिन में 2 बार फेस और नेक पर लगाना है। फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं और आते हैं हमारे सेकंड प्रोडक्ट पर, जो है लॉरियर ब्रांड की तरफ से लॉरियर पेरिस स्किन परफेक्ट 20+। ये क्रीम फ्रेंड्स आपकी स्किन के फाइन लाइंस को कम करते हुए आपकी स्किन को बनाता है ब्राइट एंड देता है एक यंग एंड ग्लोइंग स्किन। इस क्रीम को यूज करने से आपकी ऑयलीनेस, पिंपल्स और दाग लाइटन हो जाते हैं। ये क्रीम आपके लिए परफेक्ट डे क्रीम है, क्योंकि इसमें आपको यूवी फिल्टर्स भी आता है, जो आपकी स्किन को सेफ रखता है सन रेज से। तो दोस्तों, अब बात करते हैं हमारे थर्ड प्रोडक्ट के बारे में, जो कि है लोटस हर्बल्स व्हाइट ग्लो स्किन व्हाइटनिंग एंड ब्राइटनिंग जेल क्रीम। दोस्तों, ये क्रीम आपके स्किन टोन को लाइटन बनाने में हेल्प करती है और ये अनइवन पिगमेंटेशन को भी कम करती है। ये स्किन को एक समान बनाने में भी मदद करती है। दोस्तों, इस क्रीम की खास बात यह है कि ये एक जेल फॉर्म में है, जिसके कारण ये स्किन में डीपली एब्जॉर्ब होकर आपके डार्क स्पॉट्स कम करता है, जिससे आपका फेस का नेचुरल ग्लो बरकरार रहता है। फ्रेंड्स, लोटस हर्बल्स व्हाइट ग्लो आता है SPF 25 के साथ, जो आपकी स्किन को UVA और UVB रेज से भी बचाता है। इसका फॉर्मूला लाइट वेट होने की वजह से आपके लिए परफेक्ट डे क्रीम हो सकता है। फ्रेंड्स, अब हम बात करते हैं हमारे फोर्थ प्रोडक्ट की, जो है बेला वीटा ऑर्गेनिक पपाया पिगमेंटेशन ब्लेमिश क्रीम। दोस्तों, ये क्रीम सभी प्रकार की स्किन के लिए आती है और ये आपकी स्किन को मॉइस्चराइज और हाइड्रेट करता है। ये स्किन के कोलेजन को बढ़ाता है और स्किन को कोमल बनाता है। दोस्तों, ये स्किन के ऑयल को बैलेंस करता है और इसके साथ साथ आपकी स्किन के पिंपल्स, डार्क स्पॉट्स और फ्रेकल्स पर भी काम करता है। ये आपके ब्रेकआउट्स को कम करने में मदद करता है। सन से डैमेज स्किन को भी फ्रेंड्स ये क्रीम रिपेयर करता है। बेला वीटा ऑर्गेनिक पपाया पिगमेंटेशन ब्लेमिश क्रीम आपकी स्किन को ग्लो रिस्टोर करके बनाता है आपकी स्किन यूथफुल और ग्लोइंग। दोस्तों, ये क्रीम नेचुरल इंग्रेडिएंट्स जैसे कि पपाया, सैफरन, एलोवेरा ऐसे खूबी से बनाया गया है, आपकी स्किन पर कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होगा। दोस्तों, अब आगे बढ़ते हैं और आते हैं हमारी फिफ्थ प्रोडक्ट की, जो है गार्नियर स्किन नेचुरल्स लाइट कंप्लीट सीरम क्रीम। दोस्तों, ये क्रीम लेमन और विटामिन की खूबी के साथ आती है। दोस्तों, ये क्रीम आपकी स्किन को स्पॉटलेस और ब्राइटर बनाती है। इसके साथ साथ डार्क स्पॉट्स, पिंपल्स, सन स्पॉट्स को भी कम करने में मदद करती है। इसके SPF के बेनिफिट्स के साथ ये स्किन सूरज की किरणों से हमारी स्किन को बचाने में मदद करती है। इसी से फ्रेंड्स, ये वीडियो हम करते हैं यहाँ एंड। आशा करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया हो और आपको अपने फेस क्रीम ढूंढने में मदद मिली हो। जाने से पहले फ्रेंड्स, प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना और व्यूअर्स चॉइस चैनल को सब्सक्राइब कर देना। और अगर आपको कोई भी प्रोडक्ट रिलेटेड क्वेरी हो, आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। फ्रेंड्स, मिलती हूँ आपको हमारे नेक्स्ट वीडियो में।